हेलो फ्रेंड्स, जय जिनेंद्र। वेलकम बैक टू माय चैनल। और मेरे चैनल का नाम है पीजे होम मेकर। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने आपके लिए एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो रेड सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कीजिए। उसके पास जो बेल बटन आता है उस पर क्लिक कीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आपको पता चल जाए। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एगलेस चॉकलेट केक। ये हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। ये सिर्फ 5 मिनट में रेडी हो जाएगा। जनरली बच्चों को भूख लगती है तो वो कुछ मीठा मांगते हैं, या फिर उनको केक खाना होता है, तो फटाफट कैसे बनाएं। तो ये वाला केक 5 मिनट में आप माइक्रोवेव में ईजिली बना सकते हैं। ये बहुत ही स्पंजी बनता है, बहुत अच्छा बनता है। ऐसा नहीं है कि माइक्रोवेव में केक अच्छा नहीं बनता है, बस जैसे अपन वनीला केक बनाते हैं तो उसके ऊपर जो ब्राउन लेयर आती है माइक्रोवेव में वो नहीं आती। पर चॉकलेट केक में ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि ये ऑलरेडी ब्राउन कलर का होता है, तो इसके ऊपर वो फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये उतना ही स्पंजी बनेगा, उतना ही अच्छा बनेगा, उतना ही टेस्टी बनेगा। मैं उसके ऊपर फ्रॉस्टिंग भी करूँगी। अगर आप फ्रॉस्टिंग नहीं करें तो आप शुगर का क्वांटिटी डबल कर देना। मैं फ्रॉस्टिंग कर रही हूँ, इसीलिए मैं शुगर इसमें 1/4 कप ले रही हूँ, पाउडर शुगर। पर अगर आप फ्रॉस्टिंग नहीं कर रहे हैं तो आप हाफ कप पाउडर शुगर लें। बाकी हमें इसमें कोई चेंज नहीं करना है। तो आप देखना आपको ये केक कैसा लगता है। स्टार्टिंग से एंड तक देखेंगे तो आप भी ये केक इजीली घर पे सिर्फ 5 मिनट में माइक्रोवेव में बना सकते हैं। आप इसे चाहे तो गैस पे भी बना सकते हैं, या फिर ओटीजी में या ओवन में भी बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि इसको सिर्फ माइक्रोवेव में बनाना है, आप इसको किसी में भी बना सकते हैं। पर ये माइक्रोवेव में 5 मिनट में बहुत ही ईजिली बन जाता है, बहुत स्पंजी बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या चाहिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को बिग थम्स अप देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए देखते हैं हमें इसके लिए क्या क्या चाहिए। केक बनाने के लिए हमें चाहिए कोको पाउडर, मैदा, तेल, आप बटर भी ले सकते हैं, दही, पानी, पिसी हुई चीनी और मीठा सोडा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दही लेंगे। इसको हमने थोड़ा सा फेंट लिया है। अब हम इसमें 1/4 टीस्पून मीठा सोडा डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए और ये केक में एक की जगह काम करेगा। इससे केक एकदम सॉफ्ट बनेगा। अच्छे से मिक्स हो गया। अभी हम इसको साइड। अब हम एक बोल लेंगे, इसमें हम मैदा और कोको पाउडर को अच्छे से छान लेंगे। ताकि इनमें कोई भी लम्स ना रहे और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम इसको अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए हमने इसको अच्छे से छान लिया है। अब इसको मिक्स कर लेते हैं, ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये भी अच्छे से मिक्स हो चुका है, तो अभी हम इसको साइड में रख देंगे। अब हम पानी को माइक्रोवेव सेफ कटोरी में डालेंगे। आप चाहे तो गैस पे भी गर्म कर सकते हैं। अभी हमें इसको 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव करना है। ये देखिए पानी गर्म हो गया है। हमने इसको 1 मिनट माइक्रोवेव किया था। अब मैं एक बड़ा बोल लूँगी, उसमें ये पानी डालेंगे। उसके बाद 1/4 कप ऑयल। आप इसकी जगह चाहे तो बटर भी ले सकते हैं। और 1/4 कप पीसी हुई चीनी। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी घुलने तक हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अभी जो हमने दही में बेकिंग सोडा डाल के रखा था, वो मिश्रण हम इसके अंदर डाल देंगे। ये एक की जगह पे काम करता है। फूल चुका है। इसको डालने से हमारा केक एकदम सॉफ्ट बनेगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे वापस से, ताकि ये सारी चीज़ें एक दूसरे में अच्छे से इनकॉर्पोरेट हो जाए। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अभी हम इसमें मैदा कोको पाउडर वाला मिश्रण डाल देंगे।
और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स करते जाइए। इसको एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, इसमें हमें कोई लम्स नहीं चाहिए। तो इसको बिल्कुल अच्छे से स्मूथ इसका पेस्ट बना लीजिए। ये आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसमें कोई लम्स नहीं है। ये रेडी है केक का मिश्रण। अब हमने ये बेकिंग डिश लिया है, इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब इसको अच्छे से एक दो बार टैप कर लीजिए ताकि जो भी एयर बबल्स है वो निकल जाए। अब हम केक डिश को माइक्रोवेव में रख देंगे और इसको हमें फुल पावर पे 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव करना है। आप पहले 4 मिनट के लिए कर लीजिए, उसके बाद चेक कर लीजिए। पाँच मिनट हो गए हैं, माइक्रोवेव बंद हो गया है, चेक कर लेते हैं। ग्लास का कंटेनर गर्म रहता है तो आप इसको कपड़े से बाहर निकालिए। चेक कर लेते हैं टूथपिक डाल के कि केक अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं। ये देखिए एकदम क्लीन बाहर आया है। और चेक कर लेते हैं चारों तरफ लगा के। केक अच्छे से बेक हो चुका है। तो अभी हम इसको 5 मिनट ठंडा होने देंगे। केक ठंडा हो चुका है तो अभी इसके चाकू से इसको कॉर्नर से पहले अलग कर लेते हैं। ये नीचे हमने कूलिंग रैक रखा है कि देखिए कितना सॉफ्ट है। अभी हम इसको कूलिंग रैक पे निकाल लेंगे। इसको अच्छे से टैप कीजिए। ये देखिए केक अच्छे से निकल चुका है। इसको हमने कूलिंग रैक पे रखा है। ये कितना सॉफ्ट है आप देख सकते हैं। शुगर सिरप बनाने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रखा है। इसमें हम 1/4 कप से भी थोड़ा कम पानी डालेंगे और 3 चम्मच चीनी डालेंगे। अब चीनी को मेल्ट होने तक इसको पकने देंगे। देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अभी हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने। चॉकलेट फ्रॉस्टिंग के लिए हमें चाहिए ये शुगर सिरप है जो हमने बनाया, ये हम केक के ऊपर लगाएंगे। फ्रॉस्टिंग के लिए हमने लिया है बटर, कोको पाउडर, चीनी और दूध। ये बटर अनसॉल्टेड है, सॉल्टेड वाला नहीं है। और शुगर सिरप हम केक के ऊपर लगाएंगे। तो चलिए फ्रॉस्टिंग बनाते हैं। चॉकलेट फ्रॉस्टिंग के लिए गैस पे एक पैन गर्म होने रखा है, उसमें बटर डालेंगे और उसके बाद चीनी डालेंगे और लो फ्लेम पे चीनी घुलने तक हमें इसे पकने देना है। ये आप देख सकते हैं चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, बिल्कुल अच्छे से पिघल चुकी है। तो अभी हम गैस को बंद कर देंगे। और अब हम इसमें कोको पाउडर मिलाएंगे। ये 4 चम्मच कोको पाउडर है। हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए। कोको पाउडर डालते टाइम गैस का फ्लेम बंद ही रखना है, इसको ऑन गैस पे नहीं डालना है। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अभी हम इसमें दूध डालेंगे। ये 3 चम्मच दूध है और इसको अच्छे से मिक्स करके इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। केक अच्छे से ठंडा हो चुका है। देखिए कितना स्पॉन्जी बना है ये। अभी हम इस पर सबसे पहले शुगर सिरप डालेंगे जो हमने बनाया था। अगर आपको लेयर्स करनी है तो आप इस केक को बीच से काटिए और वहाँ पे भी शुगर सिरप लगाइए। फिर जो चॉकलेट फ्रोस्टिंग हमने बनाई थी वो लगाइए। फिर उसके ऊपर दूसरी स्लाइस रखिए, फिर उस पर सेम प्रोसेस कीजिए। अभी जो चॉकलेट हम ये मैंने थोड़ी पतली बनाई है, आपको थोड़ा गाढ़ा करना है तो आप दूध कम डालिए। इसको हमने कूलिंग रैक पे रखा है ताकि जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो नीचे गिर जाए।
इसको अच्छे से कवर कर लीजिए। ऑयल कवर करके एक प्लेट पे निकाल देंगे। उसके बाद हमें इसे 3 से 4 घंटे के लिए फ्रिज में रखना है ताकि ये चॉकलेट फ्रॉस्टिंग इस पर अच्छे से सेट हो जाए। आप चाहे तो अभी भी खा सकते हैं, पर इसको सेट होने में 3 से 4 घंटे लग जाते हैं, या फिर आप इसको ओवरनाइट रखिए तो ये अच्छे से इस पर सेट हो जाएगी। केक बहुत ही स्पंजी बना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है, तो आप इसको बिना फ्रॉस्टिंग के भी इजीली खा सकते हैं। ये गले में ऐसे नहीं लगेगा। तो चलिए अब भी मैं इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। अभी मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, ये कितना इजीली कट हो रहा है। मैं टेस्ट करके बताती हूँ कैसा बना है। देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट बना और बहुत अच्छा फ्लेवर है इसका। तो आप ये केक का रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना। जब भी आपको इंस्टेंट केक खाना हो तो ये 5 से 7 मिनट में